अब ये सवाल देख करके आपको ऐसा लगेगा कि पता नहीं मेरा कितना टाइम लगेगा इस क्वेश्चन को हल करने में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई। आप ये तो देखो कि इतनी बड़ी पावर का टावर का खेल है, लेकिन डिवाइड किससे करना है, 5 से। और अगर आप 5 से डिवाइड करोगे तो यहां पर जब आप इसके इक्याई के अंक को मेरे भाई भाग करोगे तो 5 यहां पर जब 6 को भाग करेगा तो रिमाइंडर कितना आएगा, 1 आएगा। ठीक है, और 1 का पावर आप दुनिया में कुछ भी रख लीजिए जनाब, आना कितना है आपका, 1 ही तो आना है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर बी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।